I hope you all are going good and taking preventive measures to protect yourself and your family from coronavirus. So kids, today we will learn English reader, and in that we will learn our sixth lesson, that is the wings of men. I repeat, the name of the lesson is the wings of men. So let's proceed and know about the lesson and book. So let's get started. This is an interesting story of ancient Greece. Long ago, Daedalus and his son Icarus were put in the prison by the king. Though they had not done anything wrong, the prison was located on an island and it had tall and strong walls. Both the men wanted to escape from prison, but how would they make it possible? So kids, firstly take out your book and page number 26 so that आपको ये lesson और अच्छे से clear हो. So kids, एक बहुत interesting सी story है जो कि ancient Greece, मतलब Greece की बहुत पुरानी story है ये. उसमें एक दो आदमी थे, एक का नाम था डेडलस एंड उसके बेटे का नाम था इकारस. तो डेडलस और इकारस जो थे वो जेल में उनको रखा गया था. जेल में क्यों रखा गया था? किंग के द्वारा रखा गया था. किंग ने रखा था. क्यों रखा था पता नहीं, उन्होंने कुछ गलत नहीं किया था, फिर भी उन्हें जेल के अंदर रखा गया था. प्रिजन जो था, जो जेल था, वो कहाँ लोकेटेड था? आइसलैंड में. It had tall and strong walls. वहाँ के जो walls थे बहुत strong थे. वो दोनों वहाँ से बचना चाहते थे, पर वो कैसे possible होगा? वो दोनों एक दूसरे से बात कर रहे हैं, कैसे possible होगा? बेटा अपने बाप से पूछ रहा कैसे possible होगा, अपने father से पूछ रहा कैसे possible होगा. तो देखिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि कैसे possible होगा. Both father and son found plenty of bird feather on the island. Daedalus and his son planned to join feathers together with wax and made two pairs of big wings. Both tied the wings to their arm and reached at the top of the prison. So kids, firstly, तो अभी हमने first para पढ़ा जिसमें Daedalus और Icarus थे. अब हम second para में बढ़ेंगे. वो लोग जो सोच रहे थे कि कैसे possible होगा, वो अब जानेंगे कि कैसे possible होगा. तो दो वो लोग क्या किए, वहाँ देखे कि बहुत सारे फेदर्स, बहुत सारे पंख पड़े हुए थे किसके? बर्ड्स के, आइसलैंड पे. डेडलेस और जो उसके फादर ने क्या प्लान किया, उन दोनों ने प्लान किया कि वो लोग क्या करेंगे, फेदर्स को ज्वाइन करेंगे. किससे ज्वाइन करेंगे? वैक्स से ज्वाइन करेंगे और दो पेयर बिग विंग्स के बनाएंगे. और उन दोनों ने टाई किया अपने अपने आर्म्स में और वो कहाँ पहुँच गए? टॉप ऑफ द प्रिजन. वो लोग पहुँच गए टॉप ऑफ द प्रिजन में. सो किड्स, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, विंग्स ऑफ मैन, द विंग्स ऑफ मैन. सो वो फर्स्ट, फिर से मैं आप लोग को बताऊंगी, ग्रीस की बहुत पुरानी स्टोरी है जिसमें दो मैन थे, मतलब एक फादर था और एक सन था. फादर का नाम था डेडलस और उसके सन का नाम था इकारस. तो आपको ये दो मेजर लोग जो हैं वो तो आप लोग को हमेशा याद रखने हैं कि इसमें जो मेजर कैरेक्टर था वो कौन था? डेडलस एंड इकारस. सो लेट्स प्रोसीड टू द नेक्स्ट. Both jumped from there and flapping their wings in the air. So you can see in the next page, that is 27. So concentrate here. Flapping their wings in the air, the prison guards looked up at the two men flying with the feathers in the air. They saw this miracle with their mouths open. Soon father and son moved to different directions. After flying some time, Daedalus landed in Cilicia. He was now free. What happened to Icarus? He flew up and up higher in the sky. He was very proud.
I can fly like a bird and I can fly to the sun, he said to himself. He flew up high and high and reached near to the sun. Then the misfortune struck. The wax in the wings of Icarus melted down. The feather fell down. Finally, Icarus fell into the sea and died. So, kids, अब एक बहुत इंटरेस्टिंग मोर आया. वो क्या किए, दे बोथ जंप फ्रॉम देयर. अब वो लोग वहाँ से जंप करके अपना फ्लैपिंग, मतलब अपने विंग्स को वहाँ से मूव करते हुए, मूविंग फ्रॉम समथिंग अप एंड डाउन, पहले नीचे कभी ऊपर, फ्लैप करते हुए जा रहे थे. तो प्रिजन गार्ड जो थे, जो वहाँ के प्रोटेक्टर थे, जो वहाँ के गार्ड थे, वो लोग बहुत, ये बहुत बड़ा मिरेकल था, ऑब्वियस वाली बात है, बहुत बड़ी मिरेकल थी जो उन्होंने देखी. बहुत बड़ा, बहुत अद्भुतीय चीज़ थी, मतलब जो विश्वास करने वाली चीज़ नहीं थी, उन्होंने देखी. और वो अपने मुंह को खोल रहे, सून क्या हुआ, वो लोग दूसरे डायरेक्शन में चले गए. आफ्टर फ्लाइंग सम टाइम, डेडलेस जो फादर था इकारस का, वो लैंड कर गया एक जगह पे. ठीक है, ही वॉज नाउ फ्री. अब वहाँ से फ्री हो गया. अब क्वेश्चन अराइज हुआ कि इकारस के साथ क्या हुआ. इकारस क्या सोचा, मैं और ऊपर जा सकता हूँ, और ऊपर, अप अप अप. ही वॉज वेरी प्राउड. ही थिंक दैट ही कैन फ्लाई लाइक अ बर्ड एंड अब वो ऊपर जाके रहेगा, सन को छू के रहेगा. पर कुछ देर बाद क्या हुआ, बहुत ऊपर ऊपर गया, सन तक पहुँचा. सन के पास जाने का मिसफॉर्च्यून हैपन, मतलब उसका बैड लक था. सन के पास पहुँचने से क्या हुआ, उसकी जितनी भी वैक्स थी वो मेल्ट हो गई, और वैक्स मेल्ट होने की वजह से फेदर जो हैं वो गिरने लगे, और फाइनली इकारस सी में गिरा और मारा गया. सो किड्स, दिस वॉज वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी. आई होप आप लोग को अच्छी लगी हो और समझ में आई हो. सो किड्स, बाय, हैव अ गुड डे एंड टेक केयर.